बैक नाजरीन, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस सेक्शन का दूसरा बच्चा हमारे पास आएगा। अभी मैं नाम अनाउंस कर देता हूँ, फिर देखते हैं कि ये बच्चा हमें टाइपिंग में क्या स्कोर देता है। यहाँ पर है दूसरा नाम मेरे पास, जैन सलीम वल्द सलीम शहजाद। जैन आ जाएं अगर रेडी हैं बेटा, आ जाएं, शाबाश। हाँ जी, बुक्स दे दें, दूसरी भी दे दें। ठीक है ठीक है। होम रो है बेटा आपकी भी? अच्छा, तैयारी है? ओके। अच्छा, मुझे ये बताएं कि पावर पॉइंट में बनी हुई फाइल को क्या कहते हैं? पावर पॉइंट में बनी हुई फाइल को प्रेजेंटेशन कहा जाता है, और वर्ड में बनी हुई फाइल को डॉक्यूमेंट कहा जाता है, और एक्सेल में बनी हुई फाइल बुक या शीट कहा जाता है। वेरी गुड, शाबाश। ठीक है बेटा, तैयारी आपकी है। अगर रेडी हैं तो फिर बैठें आप अपनी जगह पे और जाके जो है वो आप टाइपिंग स्टार्ट करें। शाबाश, ग्रेट। इसके बाद वाले बच्चे भी अपनी तैयारी रखें, बाकी बच्चे भी। ठीक है बेटा। सोहेल नहीं, इसके बाद बुलाते हैं हम हुसैन को और फिर उसके बाद आपको बुलाएंगे। ठीक है, शाबाश, फटाफट कंप्लीट करें। लॉन्ग पे हैं बेटा आप? ठीक है, गुड। सैन सलीम, शाबाश शाबाश बेटा, आपका स्कोर पीछे तो ठीक ही है। हुसैन रेडी है? इसके बाद आप? गुड, शाबाश। जैन सलीम बेटा, इतनी देर? आप पर तो बड़ी उम्मीदें हैं, आप तो बड़े अच्छे जा रहे हैं। हाँ खैर, कंप्लीट करें। गुड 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 गुड, शाबाश। यस, बोर्ड कंप्लीट हो गया है। क्या स्कोर आया है? 24-24। ये कैसे हो सकता है जैन सलीम? ये तो जो है वो अनबिलीवेबल सी बात हो गई है बेटा। आप तो बहुत अच्छा जा रहे थे यहाँ पे और अचानक जो है वो क्या आपको हो गया है। लेकिन खैर, नोट हमें करनी पड़ेगी बेटा, ये हमारी जो है वो मजबूरी है। यही चीज़ों की प्रैक्टिस होती है। यहाँ पर जो है वो ज़रूरी नहीं है कि आप कहीं और अच्छी टाइपिंग कर रहे हैं, यहाँ पे जाके आप अच्छी नहीं कर पाए, तो मौके की ही बात होती है बेटा। यही टेस्ट होता है। स्कोर हमें लिखना होगा, नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह आप इसे इम्प्रूव कर जाएंगे। 24 वर्ड पर मिनट्स। पास तो खैर इसे तसव्वुर नहीं किया जा सकता कभी भी, लेकिन अभी चूँकि पहले टेस्ट हैं तो ठीक है। ठीक है बेटा, शाबाश, चले जाएं आप। इट्स ओके। तो आप अपनी ले जाएं।